इस वीडियो में स्प्लिट टिश्यू वालों के लिए एक छोटी सी टिप्स है दोस्तों। अगर आप ये इंडोर यूनिट में से साउंड आ रहा है बहुत ज़्यादा और आपने टेप लगा के रखा हुआ है और फिर भी साउंड नहीं जा रहा और पता नहीं क्या क्या आपने टिश्यू पेपर लगा के रखा है फिर भी साउंड नहीं जा रहा दोस्तों, तो इस वीडियो में आपको एक छोटी सी टिप्स मैं देने वाला हूँ। दोस्तों आपने क्या करना है, आपने सबसे पहले इन टिप्स को निकाल देना है और आपने ऐसा करना है कि इंडोर यूनिट को सही तरीके आपने वॉश कराना है और खास ख्याल रखना है कि आपने बिलोर को अच्छे तरीके से वॉश करना है, क्योंकि बिलोर के अंदर बहुत ज़्यादा मट्टी आती है जिससे बिलोर अनबैलेंस होती है और साउंड आना स्टार्ट हो जाती है। इस टिप्स से दोस्तों आपका मसला हल हो जाएगा और मज़ीद मालूमात और टिप्स के लिए आपने इस चैनल को सब्सक्राइब करना है।